नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं नींबू की चाय के विषय में। नींबू की चाय मोटापा, खांसी, बुखार और मुंह के रोगों के लिए रामबाण। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारे सभी नुस्खे और हमारी सभी वीडियो को हमारे मोबाइल ऐप क्रेजी इंडिया के नाम से गूगल ऐप स्टोर में, गूगल प्ले स्टोर में सर्च करके भी, डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। अब मैं बात करूँगा नींबू की चाय मोटापा, खांसी, बुखार और मुंह के रोगों के लिए रामबाण। नींबू की चाय सेहत के लिए बहुत ही लाभकारी है। नींबू स्वास्थ्य के हिसाब से बेहद ही अच्छा होता है, मगर क्या आप जानते हैं कि अगर आप इसकी चाय पीते हैं तो ये मोटापा, कफ, खांसी, बुखार और मुंह के रोगों से छुटकारा दिला सकती है। इसके अलावा नींबू की चाय चेहरे के दानों, बेदाग त्वचा के लिए और ऑयली स्किन के लिए, मुलायम चेहरे के लिए और जले कटे निशान के लिए भी प्रयोग की जा सकती है। पर नींबू की चाय पीने से हमें और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आइए जानते हैं कि हम कैसे घर पर ही नींबू की चाय को बना सकते हैं। नींबू की चाय के फ़ायदे। नींबू चाय पीने वाले लोग कभी मोटापे के शिकार नहीं होते। अगर कोई व्यक्ति मोटा है और पतला होना चाहता है तो प्रतिदिन नींबू चाय का सेवन करे। अगर किसी को जुकाम है, बहुत कफ है, खांसी आती है तो वह नींबू चाय का सेवन करे। अगर किसी को मुंह की बीमारी हो तो मुंह में बदबू आती है तो भी वह नींबू चाय का सेवन करे, उससे यह सभी रोग दूर हो जाते हैं। तो आइए जानते हैं कि कैसे आप घर पर नींबू चाय बना सकते हैं। नींबू चाय बनाने की विधि। सबसे पहले 1 गिलास में पानी लें और इसे किसी बर्तन में डालकर उबालने के लिए रख दें। मोटापे से परेशान व्यक्ति इसमें 1 चुटकी दालचीनी मिलाकर पिएं। अब इसमें थोड़ी मात्रा में चाय पत्ती डालें और थोड़ा सा उबालें। आप चाहो तो इसमें 1-2 लौंग, इलायची और 2-3 तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं। अब इसमें से एक व्यक्ति के हिसाब से आधा नींबू का रस डालें और उसे 1 कप या गिलास में छान लें। लो, अब आपकी चाय तैयार हो गई। अगर स्पेशली मोटापे के पर्पज़ से बनानी है तो इसमें दालचीनी का पाउडर भी डाल दें। अभी आप इसमें मीठे के लिए शहद डाल सकते हैं, बट अगर मीठे के बिना यानी कि शहद के बिना भी पिएंगे तो और भी अच्छा रिजल्ट आएगा। बट अगर आप अपने टेस्ट बनाने के लिए मीठे की जगह इसमें शहद का उपयोग कर सकते हैं। ध्यान रखें, नींबू की चाय में दूध नहीं डालना है, दूध का प्रयोग नहीं करना है। जिन लोगों को अल्सर की परेशानी है वे नींबू का सेवन न करें। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो नींबू की चाय मोटापा, खांसी, बुखार और मुंह के रोगों के लिए रामबाण। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे YouTube चैनल क्रेजी इंडिया को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।